फ्रेंड्स, ये विंटर का सीज़न शुरू हो चुका है और सीज़न में एक न एक बार खांसी सबको आएगी। तो ये पीपर होती है, इस तरह से ये इससे भी बड़ी आती है, जैसी भी आपको मिलती है। इस पर हल्की हल्की डिज़ाइन भी बनी होती है। तो इस टाइप से आप लीजिए और इसको साफ़ करके इसका पाउडर बनाइए। तो प्योर इसका पाउडर भी फ़ायदाकारी होता है, और चाहे तो आधा आप ये पाउडर लें और आधा ये मुलैठी का पाउडर मिक्स करके इसका पाउडर बनाइए, और चाय में 1 कप में ½ TSP डालिए और खांसी से दूर रहिए। इसमें मुलैठी भी मिक्स है, इसलिए आप 1 कप में इतना डाल सकते हैं। यदि मुलैठी मिक्स नहीं करेंगे तो 1 कप में 1/8 डालना है बस।